है दोस्तों, आपका स्वागत है मेड एवरीथिंग चैनल पे। जैसा कि आप देख रहे होंगे, ये हमारे पास आज एक ब्लूटूथ। इसमें आज देखिए, इसमें कस्टमर का कहना है इसमें साउंड फँस-फँस के आ रहा है। चलिए तब हम इसमें एक साउंड प्ले करके दिखाते हैं आपको इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे, इसमें साउंड घिर कर रही है। तो चलिए मैं ऐसे अब खोलता हूँ और इसमें देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है। चलिए तब इसे खोलते हैं। इसे खोलने का बड़ा ही आसान तरीका है। पहले हम इस बेस रेडिएटर को खोलेंगे।